अलैकुम प्यारे बहन भाइयों। देखें, परिंदों से बहुत कुछ सीख सकते हैं। हमेशा महसूस करें कि अल्लाह आपके साथ है। महसूस करें, हर चीज़ चीख चीख के कह रही है कि अल्लाह मौजूद है। देखें, परिंदे जब सुबह उठते हैं तो बिल्कुल इंतवाज़ीज़्म के साथ अल्लाह का जिक्र करते हुए ऐसे लगता है कि जैसे ये दुनिया का सबसे बड़ा गिफ्ट उनको मिल गया। वो इतना जोश होता है उनकी ज़िंदगी में, लेकिन इंसान जब उठते हैं तो उनको पता ही नहीं चलता कि अल्लाह ताला ने एक और दिन ज़िंदगी का दे दिया उनको। और अगर आप क्लोजिंग देखें बर्ड्स की, मैंने बहुत क्लोज देखा। जब वो शाम होती है तो बहुत इंजॉय करते हैं, हवा में उड़ते हैं, कलाबाजियाँ खाते हैं और रोशनी ख़त्म होने तक वो रोशनी को इंजॉय करते हैं। और ऐसा लगता है कि बहुत ही रिगरस एक्सरसाइज कर रहे हैं, तैयार हो रहे हैं रात के लिए, जैसे अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाह रहे हैं और दिन को क्लोज़ करना चाह रहे हैं। और ऐसे कि शायद उनका ये आखिरी दिन है, यही रोशनी है जिसको यूटिलाइज़ करना है, भरपूर इस्तेमाल करते हैं। वो दिन की सुबह इतनी इंतवाज़िज़्म के साथ करते हैं, एंड भी उतनी इंतवाज़िज़्म के साथ करते हैं, इतनी रिगरस एक्सरसाइज के साथ। सुबह भी ऐसे लगता है जैसे कि वो हवा में तैर भी रहे हैं और अल्लाह ताला की तारीफ़ भी बयान कर रहे हैं। और वो शुक्र अदा किए बगैर बिस्तर पे जाएंगे नहीं, और इतना यानी कि अपने आप को स्ट्रॉन्ग करके फिज़िकली, मेंटली, और जाएंगे बिस्तर के ऊपर कि उनको कुछ भी पता नहीं चलेगा। वो अपने अल्लाह का जिक्र करते हैं, कोई उनके अंदर नफ़रत नहीं होती, कोई बुग़्ज़ नहीं होती। हर परिंदा अपना काम कर रहा होता है और ये एक अप्रोच होती है उनके अंदर। एक वो आगे से आगे जो है, दुनिया को छूने की कोई घबराहट, दुनिया की रोज़ी रोटी की कोई फ़िक्र नहीं होती है उनको। आज सोएंगे, ये नहीं होता कि कल ना वो रोज़ी रोटी जमा करते हैं। इतनी खूबसूरत मैसेजेस हैं जो हम परिंदों से ही ले सकते हैं, जानवरों से ही ले सकते हैं। अल्लाह ताला हम लोगों को जिस तरह से परिंदे दिन शुरू करते हैं, जिस इंतवाज़िज़्म के साथ और जितनी हिम्मत के साथ वहन करते हैं, अल्लाह ताला हमें हमारे अंदर से दिलों में से बुग़्ज़ ख़त्म करे। जो कि जैसे कि परिंदों के दिल साफ़ होते हैं, जैसे कि चिड़िया के दिल साफ़ होते हैं, और परिंदों के। अल्लाह ताला हम सब लोगों को नेकी की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह ताला का ज़िक्र करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और ये तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि हम अल्लाह को महसूस करें कि अल्लाह हर जगह पे है। अल्लाह हर जगह मौजूद है। अल्लाह हर हमारी दुआ सुनता है, हर चीज़ को देख रहा है। हाँ, और जिस दिन हमारे अंदर ये रियलाइजेशन हो गया, यकीन करें बिल्कुल ही अलग आदमी होंगे, चैम्पियन बन जाएंगे, और दुनिया में भी कामयाबी, आखिरत में भी कामयाबी। अल्लाह राज़ी हो जाए, इससे बढ़कर और कौन सी सर्टिफिकेट की हमें ज़रूरत है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।